तुमने कभी सोचा कि हमें छींक आती ही क्यों है, वो भी अचानक से बिना वार्निंग के? भाई कभी कभी तो ऐसी छींक आती है जैसे ब्रह्मांड रीस्टार्ट हो गया होगा। पर रीजन क्या है, आइए जानते हैं। जब आपके नाक में धूल, जर्म्स या छोटी सी इरिटेशन भी जाती है तो दिमाग तुरंत कहता है भाई सब साफ करो वरना सिस्टम क्रैश हो जाएगा। फिर आपका चेस्ट, लंग्स, थ्रोट सब मिलकर एक मिनी एक्सप्लोजन बनाते हैं, जैसे कोई एयर बॉम्ब निकाल दिया हो। इसलिए जब हम छींकते हैं तो पास वाले बंदे 10 किलोमीटर पीछे हो जाते हैं, क्योंकि हवा 160 किलोमीटर प्रति आवर के स्पीड से निकलती है। और सुनो, छींकते समय कोई भी इंसान अपनी आंख खुली नहीं रख सकता, नहीं तो आंख लिटरली बाहर आ सकता है।